क्या आपने कभी सोचा है कि हिचकी क्यों आती है? तो चलिए जानते हैं इसके वजह क्या है। जब हमारा डायाफ्राम जो एक मसल है अचानक से कंट्रैक्ट करते हैं तब हवा फोर्सफुली लंग्स में जाती है और उसी वक्त हमारा वोकल कॉर्ड बंद हो जाता है, इसीलिए हिचकी आती है। इसके कई वजह हो सकते हैं जैसे कि स्ट्रेस, जल्दी जल्दी खाना या कार्बोनेटेड ड्रिंक्स भी हिचकी का रीजन हो सकते हैं। तो अब पता चल गया ना, अगली बार हिचकी आए तो समझ लो आपका डायाफ्राम ड्रामा कर रहा है। और हाँ, अगर हिचकी 48 घंटे से ज्यादा हो तो डॉक्टर को जरूर दिखाएं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब फॉर मोर इंटरेस्टिंग फैक्ट।